Catch 'em all. कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक गाइस। 2 महीने बाद आया हूँ, वीडियो बना रहा हूँ मालूम है, क्योंकि यार प्रोडक्ट्स मिल नहीं रहे थे और लॉकडाउन की वजह से तो डिलीवरी भी नहीं हो रही। और आज पीसी के लिए अपग्रेड आया है, मैंने नया PSU मंगाया है, क्लैरियन का 550 वैट का है ये, जो 220 वैट की इनपुट वाला है। और यहाँ पे बटन है और कुछ ऐसा दिखता है PSU। इसमें सब कुछ सारे स्लॉट्स है और केबल भी है। तो ये रहा हमारा 6K का PC। सबसे पहले कैमरा ऊपर कर लेते हैं। तो ये 6K का PC बिल्ड जो हमने हमारे चैनल पे किया था, ये वाला। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, साइड पैनल निकाल लेते हैं। ये वाला जो ये वाला साइड पैनल है, इसको निकाल लेते हैं और ये स्क्रू संभाल के रखते हैं। दूसरा स्क्रू मैंने ऑलरेडी निकाल कर रखा है, तो इसको करते हैं स्लाइड और ये निकल गया क्या। तो ये देख सकते हो, ये लोकल वाला और यूमैक्स का 450 वैट का PSU, जो 450 वैट ज़िंदगी में कभी प्रोवाइड नहीं करेगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा 250 वैट दे सकता है, 250 वैट से 300 वैट। तो ये कंप्यूटर के लिए सेफ़ नहीं है, हानिकारक रहता है। तो इसीलिए सबसे पहले मैं चेंज करने वाला हूँ। और गाइस GPU और प्रोसेसर वगैरह सब ऑर्डर किया है, वो भी वीडियोज़ आएंगी जल्दी ही, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो इस साइड का तो निकाल लिया, पहले दूसरे साइड का भी निकाल लेते हैं। और यहाँ पर फटाफट से ये भी निकाल लेते हैं, इस साइड का पैनल। और ये कुछ केबल मैनेजमेंट जो मैंने की थी। 6K की PC बिल्ड वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख लो। तो सबसे पहले यार वायर ही निकाल लेते हैं। ये हमारे कस्टम मेड PSU है, जो मैंने टेप लगा कर बनाया था। तो सबसे पहले PSU को लेटाते हैं और बाद में जो केबल्स हमें निकालनी है वो आपको दिखाता हूँ। तो अभी जैसे कि देख सकते हो, यहाँ पे ये रहा PSU और ये सारे केबल से। सबसे पहले क्या करता हूँ, रैम निकाल देता हूँ, क्योंकि रैम पीछे में आ जाते हैं। तो ये रैम लॉक निकाल देता हूँ और ये रैम साइड में कर लेता हूँ। तो रैम निकालने के बाद सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अपना ये जो 4 पिन वाला CPU कनेक्टर है, इसे भी निकाल देता हूँ, जो थोड़ा सा प्रॉब्लम करेगा। ये निकल गया। इसके बाद SATA केबल निकाल लेता हूँ और फिर हार्ड डिस्क पावर। ये जल्दी निकलने वाला नहीं है, DVD ड्राइव वाला लगाते वक्त भी बहुत परेशान है। तो कुछ नहीं, स्क्रू ड्राइवर लो, यहाँ पे लॉक रहता है, यहाँ पे डालो और इसको तो ये भी निकल गया। तो इसके बाद निकालते हैं 24 पिन पावर केबल, जो जल्दी निकलने वाली नहीं है, क्योंकि बहुत थोड़ी बड़ी वाली है ना पावर केबल। तो इसको बैक साइड को लॉक रहता है, बैक साइड लॉक प्रेस कर कर इसे सब पुल कीजिए, थोड़ा और प्रेशर लगाएगा, निकल जाएगा। जो ये निकल गया है अभी, ये भी। और अभी सारे निकल गए मेरे हिसाब से, तो हाँ अभी सारे निकल गए। तो इसको तो ये मैंने पीछे से घुमा घुमा के केबल राउट किए थे। ऐसा करता हूँ, ये जल्दी निकलने वाला नहीं है, पहले निकाल लेता हूँ, सारे वायर्स बाहर निकाल लेता हूँ, फिर मिलता हूँ। 2000 years later. तो कुछ माता मारे करने के बाद खींच के ये कुछ वायर्स निकाल लिया है मैंने, ये सारे निकल गए। तो जो पहले निकाले थे ये दोनों, ये लगा लेता हूँ। केबल मैनेजमेंट करते वक्त ना बहुत, तो पहले तो टॉर्च लेता हूँ। तो बिठा लिया वायर। और ये रहे 2 रैम, जो अभी साइड में रहने थे, बाद में लगाएंगे। तो ये सारे वायर निकल गए। ऐसा करते हैं, इसका स्क्रू निकाल लेते हैं।
ये फ़ैन बहुत साउंड कर रहा था, इसलिए ओपन करके इसको ऑयलिंग भी किया था मैंने, पर ऑयलिंग से कुछ नहीं होगा, इसको चेंज ही कर देना अच्छा है। और चीप क्वालिटी का भी है बहुत ज़्यादा। ये अभी मैंने ग्राफिक कार्ड ऑर्डर किया है, ग्राफिक कार्ड के लिए तो ये चलेगा नहीं। और सस्पेंस है कौन सा ऑर्डर किया है। ग्राफिक कार्ड, प्रोसेसर और एसएसडी सब कुछ ऑर्डर किया है, आएगा जल्दी ही आएगा वीडियो। कंटेंट की यार इस डिलीवरी की वजह से कमी पड़ गई, वरना वीडियो रेगुलरली आते थे। तो ये अभी इस तरीके से कुछ PSU निकल गए, इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो ये सस्ता PSU ये मैं सीधा जाके अभी डस्टबिन में फेंक रहा हूँ, इसका कोई काम नहीं, सबसे वेस्ट है, घटिया है सबसे ज़्यादा। देख रहे हो ऑलरेडी रिपेयर्ड भी था ये, मैंने लोकल 500 रुपये का लिया था ये सीधे जाके अभी डस्टबिन में फेंक रहा हूँ। फेंक दिया, काम ख़त्म। तो ये है नया PSU क्लैरियन का जो 550 वाट है, सफिशिएंट हो जाएगा, मतलब सफिशिएंट हो जाएगा इतना। और यहाँ पे स्विच भी है, इसके साथ केबल नहीं मिली मुझे, तो पुरानी मेरी जो पुरानी पावर सप्लाई थी उसी की केबल लगा लूँगा। ये क्लैरियन और वारंटी अवेलेबल है, मैंने ये भी यूज्ड खरीदा है, अराउंड 1000 रुपये का मिल गया था मुझे, यूज्ड है 1800 रुपये का। तो ये रबर बैंड निकाल देता हूँ। तो इसके साथ होता है 24 पिन PCI कनेक्टर, जो आप निकाल के इसको 20 पिन का भी कर सकते हैं। ये 20 पिन और ये लगाने के बाद 24 पिन। और इसके साथ आता है 3 SATA पावर केबल आते हैं, ये 3 आते हैं, ये 2 और एक साइड में एक्स्ट्रा, हाँ, और ये एक आता है। और मोलेक्स कनेक्टर 2 आते हैं। और इसके साथ मिलता है एक PCI पावर केबल जो आपके GPU में लगता है, मैंने अच्छा ही GPU मंगाया है, पावर केबल लगता है उसको। और ये है 8 पिन पावर केबल, जिसे आप सेपरेट कर लीजिए, इसको ये इसकी ज़रूरत नहीं है जो बेसिक पीस है, तो इतने काफ़ी है इसको। 4 पिन केबल, 8 पिन केबल की ज़रूरत नहीं है, इसको निकाल लीजिए, ऐसे बस स्लाइड करने के बाद ये निकल जाता है कुछ इस तरीके। ये अभी ऐसा बैठता है, तो ऐसा पुश करेंगे तो निकल जाएगा। तो ये जो मेन हमें नेसेसरी लगेगा ये बिल्ड में 24 पिन पावर केबल, 4 पिन CPU पावर केबल, और इसके बाद एक SATA केबल क्योंकि एक ही हार्ड डिस्क है, और बाद में इतना ही काफ़ी है क्योंकि ये अभी PCI वगैरह कुछ ज़रूरत नहीं है। और मोलेक्स केबल एक तो इसके साथ आता है, तो ये टोटल लगेंगे हमें 4 पोर्ट्स। तो फटाफट से पहले PSU इंस्टॉल कर लेते हैं इसमें। और गाइस कमेंट में ये ज़रूर बताना कि ये कैबिनेट रहने दूँ या इसको भी बदल दूँ। और इसको पहले तो इसको कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, और फ़ैन को नीचे की साइड पे करना है, और इसको फिट कर रहा हूँ। तो इसमें कोई PSU श्रॉड वगैरह नहीं है, तो यार इसी में ऊपर लगाना पड़ेगा। ये इतना अच्छा पावर सप्लाई ना, इसमें सस्ते कैबिनेट में बहुत अजीब लग रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, अभी ये सब बैठ गया, अभी स्क्रू टाइट कर लेते हैं क्योंकि वायर्स बाद में निकाल लेंगे। बैठेगा नहीं, हाँ बैठ जाएगा। Many tic-tacs later. तो मैंने स्क्रू कस लिए हैं, लगता है कैबिनेट तो बदलना पड़ेगा, बहुत अजीब लग रहा है ये PSU के साथ। पहले तो स्टील वाला था, वो कुछ दिखता नहीं था। स्क्रूज लगा लिए मैंने चारों, और बटन भी ऑफ कर देता हूँ, स्विच, और ये सब भंडार जो आगे गिरा है। तो करते इसको पीछे ही भेज देते, जो ज़रूरत है उसको आगे ले लेंगे। भाई फट गई थी इसे लाने में, क्योंकि मोटे मोटे केबल से, अच्छी क्वालिटी के केबल से वो सस्ता था यार। इसको तो कोटिंग भी आता है, तो इसको पीछे लेने में तो हालत ख़राब हो गई, क्योंकि पहली बात तो ऐसा मोड़ते नहीं है ठीक से, ये हार्ड थे। तो कुछ इस तरीके से निकाल लेना इनको, जो ज़रूरत पड़ने वाली है। ये पहली बात तो यार ठीक से तो ये है CPU के 24 पिन कनेक्टर, तो इसको डाल देते हैं आगे, इसको रख देता हूँ, बाद में देखेंगे। और फिर ज़रूरत पड़ेगी 4 पिन PCI कनेक्टर की, यहाँ से चला जाएगा, हाँ यहाँ से चला जाएगा। इसके केबल्स लंबे हैं ना, तो यहाँ से आगे तक चला जाएगा, इसे भी है, इसे सेंड कर देते हैं आगे।
केबल मैनेजमेंट करना ना दिमाग ख़राब करने का काम है। और ये PCI 6 पिन कनेक्टर है जो अभी लगेगा नहीं, तो फिलहाल इसको ना यहीं पे रख देता हूँ, कन्फ्यूज ना हूँ। और जो अभी बेसिकली ज़रूरत है तो एक मोलेक्स कनेक्टर और एक SATA पावर केबल। SSD भी आ जाएगा 18 तक शायद से। कुछ इस तरीके से इसे भी आगे सेंड कर देते हैं। तो इसे ऐसा करते हैं, यहाँ सामने से राउट करते हैं, यहाँ पे जो जगह है ना यहाँ से अंदर भेजते हैं। तो जो बचे कुछ मोलेक्स केबल, SATA केबल वगैरह बचे। और ये जो स्टार्टिंग में हमने SATA केबल निकाला था, इसको वापस से देखेंगे केबल में लिया दूर। तो सबसे पहले ये केबल है, तो इसकी ज़रूरत नहीं है जो ये वाला है, तो इसे इसके अंदर ही घुमा देते हैं। ये लग गया। और ये कुछ इस तरीके से बैठे नहीं यार, ये नहीं आएगा बस। इसे तो रहने दूँ मैं। और ये है 24 पिन कनेक्टर, सबसे पहले इसे ही लगा देते हैं। तो राउट करना पड़ेगा क्या यार, घुमाया हुआ है। पैकिंग यार ठीक से की थी पर केबल सारे मुड़ गए पैकिंग में। और लॉकडाउन में कोरियर तो चल नहीं रहे थे ठीक से। ठीक है, ये लग गया। और SATA केबल यहाँ पर है। ये भी काम उल्टा हो गया, मतलब जो सोचा था ना वैसे होता नहीं केबल मैनेजमेंट। तो ये कुछ ऐसा लगेगा, जो कॉर्नर एजेस है ये ऊपर लगेगा। कोई यूज़ नहीं करता वैसे भी, और ख़राब भी हो गया है। वो कैप नहीं है इसीलिए यूज़ करने की ना बताइए। ये लग गया। और ये देखना ऐसा एज रहता है यहाँ पे कट, और इसको मैच करना है हार्ड डिस्क से। ये लग गया। और ये दो थे, इसको भी यही कर। केबल मैनेजमेंट ख़राब हो गई यार पूरी। पहले जो मैंने घुमा के राउट की थी ना, तो वो हो नहीं पा रहा मेरे हाथ से भी, क्यों पता नहीं, पेशेंस नहीं है। टेस्ट भी करना है यार, अभी चालू भी नहीं किया है पीसी। तो ये SATA केबल को भी यहाँ पे लगा देता हूँ। तो ये हो गया। केबल्स बहुत सारे दिख रहे हैं, कुछ तो करना पड़ेगा इसका। तो मेन जो पावर केबल्स थे सारे लग गए। अभी 4 पिन CPU कनेक्टर बचा है। तो आधा घंटा दिमाग ख़राब करने के बाद, परेशानी करने के बाद यार 100 जगह से लेकर देख लिया बैठा नहीं। तो मैंने क्या किया ना, सबसे पहले तो पीछे से मैंने यहाँ पे लिया आगे, और यहाँ से घुमा के यहाँ से लिया है। तो ये अभी थोड़ा केबल्स कम दिख रहे हैं यहाँ पे। SATA केबल यार यहाँ से लेकर जाता तो कुछ अलग होता, तो कोई बात नहीं, चलता है। और अभी बचा है ये 4 पिन कनेक्टर जो CPU का है, जो यहाँ पे लगेगा, जो यहाँ पे फैन के बस साइड को जो स्लॉट है दिखाना पड़ेगा। जो कुछ हाँ, ये जो दिख रहा है ना यहाँ पे है, यहाँ पे ये लगेगा। सेपरेट कर लेना चारों। 4 पिन नहीं, 8 पिन नहीं है, 4 पिन ही लगता है। तो ये यहाँ पे ये लॉक हो गया। तो अभी बचे सिर्फ ये केबल, तो यूटिलाइज हो जाएगा, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं। ये बचा है
और इसको ऐसा करता हूँ। अभी बारी आती है रैम की, तो कैबिनेट को मैं तो टेढ़ा करने वाला हूँ नहीं, मुझे प्रैक्टिस हो गया है, ऐसे ही बिठा रहा हूँ यहीं से। ये रिकॉर्डिंग आपको वीडियो कम से कम 10 मिनट की आई होगी, 2 घंटे। यार PLC इंस्टॉल करने में कौन लेता है 2 घंटे। पूरी PC बिल्ड कर लूँगा मैं आधे घंटे में, वरना 15 मिनट में। चैलेंज है मेरा, कोई चैलेंज चाहिए तो दे दो पक्का। आधे घंटे में ओपन टेस्ट बेंच रहे या कैबिनेट के अंदर, 15 मिनट से आधे घंटे में PC बिल्ड कर सकता हूँ मैं। चाहे तो देख लो चैलेंज। तो ये दूसरा वाला यूँ ही नहीं कि घुसेड़ देनी है डिस्क, जो हमारी रैम है देख कर लगाना। रैम निकाला था इसलिए रैम बच गए मेरे। ये 100 बार 2-3 बार निकाला है, ये 2-3 बार निकाला है, रैम टूट जाते मेरे पक्का। ये छोटी वाली का प्रॉब्लम नहीं है, लंबा एक और है ना, ये जो पुराना वाला जो लग के आया था PC में। तो केबल मैनेजमेंट थोड़ी बहुत ठीक लग रही है, पहले वाली अच्छी लग रही थी। ये कुछ मैंने ज़्यादा कैपेसिटर को कुछ हो जाए ऐसा करता हूँ इसको ना। क्या करा जाए इसका, छोड़ो। इससे भी क्या, मदरबोर्ड भी चेंज करना ही है, जो उड़ना है उड़ लेने। और कूलर भी ऑर्डर किया है, उसका अनबॉक्सिंग आएगा। PLC का अनबॉक्सिंग इसलिए नहीं किया भाई, दिखा दूँ, उसका बॉक्स ही नहीं था ना, मैंने यूज़र लिया तो इसकी क्या अनबॉक्सिंग कर लेता मैं ऐसे बॉक्स का। तो अनबॉक्सिंग मैंने कहा रहने दो, सीधे इंस्टॉल कर देते, इंस्टॉलेशन गाइड दे देंगे। PC तो ऑन करके दिखा नहीं सकता यार, पेंटियम फूक गया है मेरा, ओवरक्लॉक करके यूज़ कर रहा था, समझ लो उड़ गया मेरा। टेम्परेचर थे 60 के अंदर, समझ लो गया। तो ऑन तो नहीं करूँगा, PSU लग गया है, थोड़ा क्रॉस हो गया तो कोई बात नहीं। तो इस साइड का भी लगा लेते हैं। और वो तो PSU डस्टबिन में गया, मजाक नहीं करा, सच में डस्टबिन में फेंका है मैंने यहाँ से उसको। ये टाइट नहीं करा मैं, 1000 दिन में 2 बार खोलता रहता हूँ मैं, तुम ही समझ लो किसी को। ये हुआ वो हुआ, अभी तो ऑन ही नहीं होगा, पहले फूक गया है। इसका तो मैं स्क्रू का पूरा सेट लाऊंगा। PSU का भी ब्लैक स्क्रू डालने पड़ेंगे, ये अच्छा नहीं दिख रहा। और ये ना करने के लिए ये सब निकाल दिया, और शायद से 2-3 वीडियो बाद ये निकल जाएगा यहाँ से। ये 500 का लिया था मैंने सेकेंड हैंड, ख़राब हो गए। ऐसा वाला कैप नहीं है मेरे पास, इसलिए बस नाम के लिए रखा है। उसमें लाइट लगा के यार, लाइट भी ऑन होता नहीं है शायद से। लेते वक्त देख के लेना, मेरी तो वारंटी वाइड हुई थी, मुझे लगा रिपेयर्ड है। 2 दिन चला। वैसे भी कौन यूज़ करता है यार, पेन ड्राइव यूज़ करते हैं सारे, कौन यूज़ करता है CD ड्राइव। तो ये सब कुछ लग गया, ऑल डन। स्टार्ट तो होने से रहा, तो चलिए बाय बाय, वीडियो खत्म करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग यार, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे दूसरे चैनल को विजिट कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और चलिए बाय बाय।